इस टाइम तो कुछ भी नहीं है, सुबह में तो नहीं होता। कौन खिलाता है? जो आता है डालता रहता है, जो आता है जो चाहता है डाल देता है। उड़ गई सब, खत्म भी हो गया ना, सब खा लेंगे। बहुत आएंगी अभी। इतनी आती है? सुबह में और आती है। अब तो 5 तो कोटा फुल हो गया होगा। हाँ, सुबह को मैं खिला जाता हूँ रोज। मैं इधर खड़ा हूँ तो आलू